सो हे गाइस, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। आज की इस वीडियो में आपको 30+ यूजफुल साउंड इफेक्ट्स प्रोवाइड करने वाला हूं, जिसे यूज करके आप भी अपने YouTube वीडियोस को और भी ज्यादा इंटरेस्टिंग बना सकते हो। एंड ये सारे साउंड इफेक्ट्स कॉपीराइट फ्री है। इस वीडियो में कुछ इस टाइप के साउंड इफेक्ट्स आपको मिलने वाली है और इन सभी साउंड इफेक्ट्स का डाउनलोड लिंक भी मैं आपको इस वीडियो में प्रोवाइड करने वाला हूँ। मैं नहीं मानता। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको डाउनलोड लिंक नहीं मिलने वाली है। कहाँ पे डाउनलोड लिंक दिया हुआ है ये मैं आपको सारे साउंड इफेक्ट्स प्ले होने के बाद बताऊंगा। सो वीडियो के एंड पार्ट को बिल्कुल भी मिस मत करना। एंड हर साउंड इफेक्ट्स प्ले होने के वक्त स्क्रीन पे उसका नेम शो होगा। आपको जो साउंड इफेक्ट चाहिए उसका नेम आपको नोट कर लेना है, जिससे डाउनलोड करते वक्त उस साउंड इफेक्ट्स को ढूंढने में आपके लिए आसान होगा। सो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। अभी हमने सारे साउंड इफेक्ट्स प्ले कर लिया है। आपको इनमें से कौन सी साउंड इफेक्ट सबसे अच्छा लगा कमेंट करके जरूर बताना। एंड अभी हम बात करेंगे इन साउंड इफेक्ट्स के डाउनलोड के बारे में। तो अभी आपको सिंपली इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाना है, फिर वहां पे आपको ओवरले इफेक्ट करके एक टेक्स्ट दिखेगा, ठीक उसके साइड में आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद एक नई वीडियो ओपन हो जाएगी। अभी आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाना है, फिर वहां पे आपको एक लिंक मिल जाएगी साउंड इफेक्ट्स करके, उस लिंक पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप वहां पे क्लिक करेंगे आपके स्क्रीन पे सभी साउंड इफेक्ट्स की ऑडियो फाइल शो हो जाएगी। यहाँ से आप इन सभी साउंड इफेक्ट्स को प्ले करके इसे इजीली डाउनलोड कर सकते हो। वीडियो चलेगी तो वीडियो को लाइक कर देना और साथ ही ऐसे YouTube रिलेटेड हेल्पफुल कंटेंट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन बाय बाय।